सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप रह सके अपडेट हमारे सारे नए वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल, आप सभी देख रहे हैं टेक चैनल ग्लोरियस व्लॉग। तो कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों सवाल ये है कि अगर आपका लैपटॉप स्लो हो जाए तो क्या करें? अगर आपको अपना लैपटॉप को अपग्रेड करना है तो क्या करें? अगर आपके लैपटॉप में सिर्फ और सिर्फ हार्ड डिस्क है और आप चाहते हैं कि अपने लैपटॉप का स्पीड बढ़ाएं, SSD लगाना है, तो क्या करें? तो चलिए इनका जवाब देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला तो सवाल का जवाब यही है कि अगर आपका लैपटॉप स्लो हो जाए तो उसे क्या करें? तो अपग्रेड करना है। अब अपग्रेड करने के लिए आपको चाहिए हार्ड डिस्क के जगह साथ साथ SSD भी, और आपके लैपटॉप में जो है वो SSD लगी भी नहीं है, तो आपको लैपटॉप में SSD लगवानी है, तो क्या करें? तो भैया अगर आपको लैपटॉप में SSD लगानी है तो 1 TB की SSD की रेट बहुत ज़्यादा है और आप 1 TB की SSD लगाएंगे नहीं, और हार्ड डिस्क जो है आपके लैपटॉप में जो भी लगा हुआ वो लगा हुआ उसको भी यूज़ करना। तो यहाँ पे क्या करना? तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप चाहते हैं तो एक छोटा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। वो ये है कि अगर आपके लैपटॉप में जो डिस्क वाला जगह है ना, जो डिस्क जहाँ पे CD डाल के लगाते हैं, उस वाले जगह को हटा के वहाँ पे हार्ड डिस्क लगा के, और जहाँ पे लैपटॉप के अंदर हार्ड डिस्क लगी होती है वहाँ पे SSD लगवा लें। नहीं समझे? चलिए आपको वीडियो में दिखाता हूँ कि ये क्या है। दोस्तों कंसेप्ट ये है कि आप अपने लैपटॉप को अपग्रेड करने के लिए हार्ड डिस्क और SSD दोनों लगा सकते हैं। ये उन लैपटॉप्स में लग सकता है जहाँ पे CD केस लगाने की जगह हो, जहाँ पे CD लगाने की जगह हो। वहाँ पे क्या होता है, CD केस जो होता है उसको निकाल दिया जाता है और एक कैडी आती है, हार्ड डिस्क कैडी कहते हैं, SSD कैडी कहते हैं। वो कैडी में आप हार्ड डिस्क लगा देंगे और जहाँ पे आपके लैपटॉप में हार्ड डिस्क लगा होता है वहाँ पे आप SSD लगा देते हैं। ये चीज़ें बहुत इजी हैं। एक नॉर्मल SSD जो होता है वो आपको 1500 के रेंज में मिल जाएगा, जो कि 128 GB का SSD होता है। अब चाहे वो SSD आप ADATA का लें, HP का लें या WB का लें, और जो कैडी होती है वो 400 रुपये की मिलती है। और अगर खुद से लगाना चाहें तो खुद से लगा लें, या फिर लगवाने के लिए आप किसी एक्सपर्ट के पास जाएंगे तो वो 100-200 रुपये उसके चार्ज करेगा। वीडियो में देखते हैं कि मैंने अपने लैपटॉप में कैसे SSD लगवाई है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे बैक स्क्रू जो है लैपटॉप का उसको खोला जा रहा है, सो दैट बैक पैनल जो है उसको हटा सके। अभी यहाँ पे बैक पैनल और फ्रंट पैनल को हटाने के पहले हम लोग को लैपटॉप को ऑन करके जो CD ट्रे है उसको बाहर निकाल लेना। उसके बाद जो है लैपटॉप को फिर से वापस से बंद कर दिया जाएगा और जो फ्रंट पैनल है जहाँ पे कीबोर्ड और टच पैड है उसको हटा दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फ्रंट पैनल और बैक पैनल को जो है वो अलग किया जा रहा है। अभी जो है हम क्या करेंगे कि हार्ड डिस्क जो है हार्ड डिस्क को खोल के निकालेंगे। तो हार्ड डिस्क का जो सपोर्ट होता है उसका स्क्रू को खोला जा रहा है, और राउटर बोर्ड का कनेक्शन और जो भी हार्ड डिस्क के कनेक्शन है उसे हम लोग खोलेंगे और हार्ड डिस्क को जो है अपने लैपटॉप से बाहर निकाला जाएगा। यहाँ हम राउटर बोर्ड को जो है उसको लैपटॉप से हटा रहे हैं और अब जो है हार्ड डिस्क बाहर निकल के आएगा। यहाँ पे हार्ड डिस्क का जो सपोर्ट है जिसमें स्क्रू लगा के हार्ड डिस्क को सपोर्ट के लिए दिया जाता है, सो दैट हार्ड डिस्क जो है लैपटॉप में हिले नहीं, उसको हम लोग निकाल रहे हैं और यहाँ पे उसके सपोर्ट के स्क्रूज को खोल रहे हैं। और इस सपोर्ट में जो है अब हम SSD लगाएंगे। ये हमारी HP की SSD है, ये 128 GB की SSD है। इसको हम उस सपोर्ट में स्क्रू कर देंगे। एक बार SSD को सपोर्ट से टाइट करने के बाद, स्क्रू करने के बाद SSD को वापस से लैपटॉप में लगा दिया जाएगा जहाँ पे हार्ड डिस्क लगा रहता है, और सारे कनेक्शन को जोड़ने के बाद राउटर बोर्ड और सारे कनेक्शन को जोड़ के स्क्रू करके वापस से टाइट कर दिया जाएगा। जिस जगह पे हार्ड डिस्क थी उस जगह पे अब हमारा SSD आ गया। अब जो है अब हम कैडी की ज़रूरत पड़ी हमें, और इस कैडी में जो है हम लोग हार्ड डिस्क लगाएंगे। ये कैडी जो है आप सभी को 300-400 के रेंज में मिल जाएगा। अब ये जो कैडी है यहाँ पे हम लोग हार्ड डिस्क लगाएंगे। हार्ड डिस्क लगाने के पहले हम लोगों ने जो CD ट्रे था उसको वहाँ से निकाल लिया, और इस कैडी में जो है अब हम हार्ड डिस्क को लगा दिए। हार्ड डिस्क लगाने के बाद क्या है, हम स्क्रू से इसे टाइट कर देंगे, सो दैट हार्ड डिस्क जो है उस कैडी में इधर उधर हिले नहीं। एक बार ये हार्ड डिस्क कैडी में लग जाए तो कैडी को जो है लैपटॉप से लगा दिया जाएगा, कनेक्शन जोड़ दिया जाएगा और कैडी को लैपटॉप से जोड़ देंगे। लैपटॉप से कैडी को जोड़ने के बाद हम लोग लैपटॉप का फ्रंट पैनल को वापस से कनेक्ट कर देंगे कि यहाँ पे कीबोर्ड का कनेक्शन बैठाया जा रहा है। उसके बाद टच पैड का जो कनेक्शन है उसको यहाँ पे जोड़ देंगे। सारे कनेक्शन को जोड़ने के बाद एक बार हम लोग लैपटॉप को ऑन करेंगे और देखेंगे कि सारे कनेक्शन काम कर रहे हैं कि नहीं। अगर सारे कनेक्शन काम कर रहे होंगे तो फिर से बैक पैनल का जो सारे स्क्रूज हैं उसे टाइट कर दिया जाएगा और लैपटॉप आपका जो है वो रेडी हो गया। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया, तो इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने सभी दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलता है अगले दिन नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।